क्या आप सोच सकते हो सिर्फ एक छींक रोकने से हमारे कान तक डैमेज हो सकते हैं। एक्चुअली स्नीज एक बॉडी का डिफेंस सिस्टम है। जब डस्ट, जर्म या इरिटेंट नोज में एंटर करते हैं तो बॉडी एक पावरफुल एयर ब्लास्ट करती है ताकि उस चीज को बाहर निकाला जा सके। लेकिन जब हम स्नीज को होल्ड करते हैं तो वो प्रेशर अंदर ही ईयर, थ्रोट एंड साइनसेस पर बैकफायर करता है। एंड ऐसे केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं कि पर्सन के थ्रोट टिश्यू एंड ईयर ड्रम तक डैमेज हो चुकी है सिर्फ एक छींक रोकने की वजह से। सो नेक्स्ट टाइम छींक आए तो उसे अंदर ट्रैप मत करो, क्योंकि इसकी स्पीड अराउंड 100 टू 160 किलोमीटर पर आवर तक जा सकती है, जो एक सीरियस डैमेज कॉज कर सकती है। एंड सब्सक्राइब फॉर मोर सच इन्फॉर्मेटिव वीडियोस।